ऐसी दुर्घटना गाड़ियों के साथ लगातार देखने को मिलती रहती हैं, लेकिन जो इस भाई ने किया ऐसा हर कोई नहीं कर सकता। हाईवे पर चलते हुए लोडिंग ट्रक का पिछला टायर फट जाता है, जिसके कारण लोडिंग ट्रक अनबैलेंस हो जाता है। लेकिन जैसे ही वो पलटने वाला होता है, साथ में चल रहे एक और कंटेनर ट्रक के ड्राइवर ने उसकी सहायता करने की पूरी कोशिश की। उसने अपने ट्रक की साइड को उस ट्रक की साइड से भिड़ा दिया, जिससे उसकी अनबैलेंसिंग रुक गई और वो पलटने से बच गया। ऐसा करना ड्राइवर को अपनी जान जोखिम में डालना था, लेकिन उसने उसकी परवाह करे बगैर ड्राइवर की सहायता करने की कोशिश की, जिसमें वो पूरी तरह सफल हुआ और दोनों गाड़ियां सेफ बच गयी। हादसा टलने के बाद यह वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। न्यूज आपके साथ, फॉलो एंड सब्सक्राइब। जय हिंद।